देख रहे हैं अभी अभी मेरे पास 2 फ़ोन आए हैं जो कि होली के नशे में टूट गया या फटक दिए, खैर जो हो। पर उन कस्टमरों को मेरे तरफ से होली की ढेर सारी शुभकामनाएँ, जो हमारे रोज़गार पे ध्यान दे रहे हैं। तो उनको मैं यही कहना चाहता हूँ कि होली खेलें, फ़ोन तोड़ें और वो हम लोग दुकानदारों के पास लेके आएँ ताकि हम लोग का भी काम चलता रहे। धन्यवाद।